गुड मॉर्निंग गाइस। और अभी वह है टाइम 9:35 और आज है डे 12 सुबह सुबह। अभी ये देखो ब्रेकफास्ट बना रहे हैं शायद। ब्रेकफास्ट कुकर में सुबह सुबह चाय पी रहा हूँ और अभी मुंह भी नहीं धोया। टेस्ट बहुत देते हैं लेकिन मतलब ये बात करते समय कैमरे में देखने होता है क्या? मुझे मेरे से आई कांटेक्ट नहीं होता और मैं ये कैमरा आप लोगों का आइस मानता हूँ, इसलिए आई कांटेक्ट नहीं होता मेरे से। सॉरी गाइस, मैं कोशिश करूँगा। और फ़ोन भी काफ़ी बुरा है यार, आईफोन लेना पड़ेगा। अभी कल जो वो क्या लिया था, हाँ कल जो टाइम लैप्स का वीडियो लिया था, इससे अभी निकाल रहा हूँ। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, इसका चार्ज ख़त्म हो गया। लेकिन प्रॉब्लम ये नहीं है, ये प्रॉब्लम तो माइनर है। प्रॉब्लम ये है कि कल जो मैंने वो यार किसे बताऊँ टाइम लैप्स लिया था यहाँ और वहाँ, वो एमओवी फॉर्मेट में है और एमओवी फॉर्मेट मोबाइल में ट्रांसफ़र नहीं होते, विया वाईफाई मोबाइल में ट्रांसफ़र नहीं होते। और मेरा लैपटॉप भी ख़राब है, मतलब लैपटॉप ठीक है, लैपटॉप का चार्जर ख़राब है, वहाँ से ट्रांसफ़र करके भी नहीं लेते भी। यार क्या करे ज़िंदगी में। अभी यार कल वाला बुद्धदेव सोच रहा होगा कि यार बहुत मज़े टाइम लैप्स लिया है, क्योंकि लिया है उसने बहुत मज़े टाइम लैप्स। मतलब वो इधर जो करा था वो स्काई में टाइम लैप्स, वो वाला टाइम लैप्स तो बहुत मज़ेदार था। ऐसा लग रहा था कि एटॉम बम फाट रहा था पूरा ऐसे बूम ऐसे। और उधर का भी था थोड़ा, उसको लग रहा होगा यार मज़ा, वो निकाल के एडिट कर देगा, लोगों को मज़ा आएगा। लेकिन उसको ये बात बोलना पड़ेगा, तो अभी मुझे जाना पड़ेगा पास्ट में और उसे बताना पड़ेगा कि यार नहीं होगा, वो मूवी फॉर्मेट में है। और ये बेंचन मेरे DSLR का चार्जर बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है, पता नहीं क्या हुआ है, सब पनौती है। एक ज़िंदगी में कुछ हर रोज़ एक नया प्रॉब्लम आ जाता है। उसे बता तो दिया, लेकिन वो क्या करते देखते हैं कैसा आप लोग बनाते हैं। और एक बात बोलना चाहता था मैं, आप लोगों को मेरे एक नए असिस्टेंट से मिलवाना चाहता हूँ मैं। और मेरी नई असिस्टेंट का नाम है सुप्रिया। यस, सुप्रिया। एंड शी इज़ AI। मतलब जब भी कभी मेरे व्लॉगिंग में स्टोरी नहीं होगा, वो वॉइस ओवर करेंगी, मुझे सुप्रिया मदद करेंगी। वेल लेट्स मीट हर। हे सुप्रिया, say hi to my viewers. Hello guys, it's Supriya here. Okay, that's right. She is सुप्रिया, और उसका नाम सुप्रिया इसलिए है क्योंकि बात पे बताऊंगा यार। मुझे कुछ बोलने को मन नहीं कर रहा है यार ब्लॉग, तो मैं अपना काम सुप्रिया को देना चाहूँगा। हे सुप्रिया, टेक ओवर माय ब्लॉग प्लीज। Hey, it's Supriya here. Okay, now take over. Dev, with the utmost trust, hands me the reins for the day, and I graciously accept the responsibility. Let's dive into this chapter together. As Dev sets out on a mission to buy some eggs, he makes a spontaneous decision. He brings back a little surprise, a packet of gems for his nephew. Thank you, Mama. वेलकम। तो गाइस दादी दी गुस्सा हो गई। कल परसों शायद मैंने उसका पाव छू दिया था वो रास्ते में, तो दादी गुस्सा हो गई। और दादी, क्योंकि दादी बोल रहे थे मेरे पास पैसा नहीं थे, तूने पाव क्यों छुआ? तो मैंने बोला पैसा थोड़ी चाहिए, ऐसे पाव छू दिया है कि नहीं? पैसा नहीं चाहिए हमको, पैसा नहीं चाहिए। ठीक है, ठीक है, घर में जाएगा। ठीक है, बाय बाय। हेलो
कोई वीडियो कॉल नहीं है, वीडियो है। बाय बाय बाय। But the day continues, and our master returns home. He decides to whip up a delicious breakfast, all while indulging in his favorite pastime, watching an iPhone event. This is something he's been following since its inception, a product he's long dreamed of owning. While he may not have it yet, his passion for the iPhone remains unwavering. With each announcement, his eyes light up with excitement and anticipation. He knows that one day, in the not-so-distant future, he'll have that iPhone in his hands. It's a dream he nurtures and cherishes, reminding us all that sometimes the anticipation and the journey are as meaningful as the destination itself. After a delicious breakfast and an exhilarating iPhone event, Dave retreats to his room, ready to dive into the next chapter of his day. He checks the DSLR camera's battery. He's eager to download yesterday's vlog clips. However, battery hasn't fully charged, but that doesn't deter him. With a determined spirit, he carefully removes the battery and inserts it into the DSLR. As he connects the camera to his phone, the download process begins. While the clips transfer, he turns his attention back to the iPhone event. It's a testament to his unwavering love for all things tech. Watching it again, he savors every moment, imagining the day he'll own one himself. After immersing himself in the world of technology through the iPhone event, Dave heads back to his room to edit his yesterday's vlog. But then, as he glances out the window, he's met with an unexpected sight. The sun is shining brilliantly today, casting its warm embrace over everything. He decides to DM his friend, proposing a spontaneous adventure to a nearby waterfall. With excitement building, he swiftly packs his DSLR camera into his trusty backpack, ready to capture the beauty of the day. Finally, the moment arrives. He straddles his bike, ready to hit the road. ओ नबील, नबील, साइन आज असर हटी हो তোর ক্যামেরাতে এমন ভালকে নাকি হয়ে গেল তোর ক্যামেরাতে এমন ভালকে নাকি হল मजा यहाँ पे आना हम रुक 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 यहाँ पे हम 100 बार के ऊपर है आए यहाँ पे हम हमारा लगभग यहाँ 100 बार हो गया यार। 100 बार हो गया। इधर में जगह देखना आप इतना अच्छा अच्छा है इधर आप कैमरा तो ले ले रुको मैं थोड़ा ये मतलब ये वो कर देता हूँ। हेलो हेलो गाइस बता दूं ये लड़का बहुत फनी काम हो गया अभी हम स्कूल में सभी लड़कियों को यही हंसाता था, लेकिन कोई भी लड़की इस पर नहीं पड़ी और लोग कहते हैं लड़की लोगों को फनी लड़के थे, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग फनी नहीं, हम लोग हीरो है, लेकिन ऐसे ही चलता है फनी। ये देखो मैं एक बार जाके देखता हूँ ये वीडियो करेगा तो ये DSLR से करेगा ना, गले में ले लो। हाँ ये पे करेगा मोबाइल पे DSLR से करेगा। चलो आ रहे हो मैं भी जा रहा हूँ भाई। ओए मेडिटेशन
हाँ। अंदर भी जा सकते हैं लेकिन फोन को लेके नहीं जा सकते क्योंकि हमारे पास आईफोन नहीं है। चश्मा यारे रहिছিলোঁ ताते रहिছিলোঁ मैं। तो गाइस अभी बज गए 5 और अभी हमें घर जाना पड़ेगा क्योंकि 5 बजे के बाद अलाउ नहीं है यहाँ पे। और ये देख सकते हैं कितना है। One, two, three. Cinematic. Cinematic बोले। Hey, what did you hit? श्री कृष्ण कहते हैं कि खिलाफ चाहे कितने भी लोग हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस साथ निभाने वाला कर्ण जैसा मित्र होना चाहिए।